अभी मैं आपको एक खास चीज़ इस ट्रैक्टर में दिखाने वाला हूं दोस्तों। ये आप देख सकते हैं, इसमें वाइब्रेशन टेस्ट का भी मैं आपको करके दिखाऊंगा। तो चलिए ट्रैक्टर को स्टार्ट करते हैं और साथ में आप इस ट्रैक्टर की साउंड भी देखना कितनी शानदार साउंड है। चलिए जी स्टार्ट करें। तो इस ट्रैक्टर की आप वाइब्रेशन देख सकते हैं। तो आप इसकी वाइब्रेशन देख सकते हैं दोस्तों। तो आपने ये बंद करने के लिए यहाँ पे चौक है। तो अभी आपने देखा कि वाइब्रेशन इसकी काफ़ी कम है। इस ट्रैक्टर की जो छोटा ट्रैक्टर है इसके हिसाब से 3 सिलेंडर हो गया, तो इसमें ख़ास जो एक इसकी आवाज़ भी बनाई गई है और वाइब्रेशन भी काफ़ी कम है इस ट्रैक्टर में। तो यह आपको एक अच्छी फीलिंग देता है ऊपर जब आप चलते हैं खेत में।